हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक हाउस। सो आज की हमारी वीडियो में हम लोग एक डेस्कटॉप की अपग्रेडेशन करने जा रहे हैं। ये डेल का मॉडल है, डेल वोस्ट्रो 9310 MT मिनी टावर जिसे कहते हैं। इसमें हमें अपग्रेड करना है रैम और SSD को। तो चलिए बॉक्स की अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है बॉक्स में। बॉक्स के ओपन करते ही ये हमें एक वायर्ड कीबोर्ड बॉक्स में मिलता है और एक पावर कॉर्ड है और एक वायर्ड माउस है। ये रहा डेस्कटॉप, डेल वोस्ट्रो का 9310 कोर i7 है। ये इसमें कोर i7 प्रोसेसर है। अब हम इसे ओपन करके देखते हैं इसका मदरबोर्ड और हम इसमें अपग्रेड करते हैं 16 GB रैम और 1 TB SSD। किसी भी डेल के डेस्कटॉप में उसके टॉप में ये जो इन्फॉर्मेशन होती है इसे कहते हैं सर्विस टैग। ये हर डेस्कटॉप का यूनिक होता है और ये एक्सप्रेस कोड होता है, एक्सप्रेस सर्विस टैग। सर्विस टैग से हम इस सिस्टम की वारंटी ऑनलाइन चेक कर सकते हैं डेल की ऑफिशियल वेबसाइट पे कि हमने जो सिस्टम परचेज़ किया है वो डेल के साइट से वारंटी में। जैसा कि आप अगर डेस्कटॉप को ओपन करोगे बॉक्स में से तो सबसे पहला हमारा स्टेप होता है ये जो 2 स्क्रू है इसे ओपन करना। डेस्कटॉप को अंदर का मदरबोर्ड में अगर कुछ भी आपको अपग्रेड करना हो तो जो सबसे पहला स्टेप है ये 2 स्क्रू ड्राइवर्स है, स्क्रूज है, इसे ओपन करना। और उसके लिए हमने इस टाइप का 4 मुँह का स्क्रू ड्राइवर आपको लगेगा। थोड़ा सा लूज़ करने के बाद वो ये अपना हाथ से भी लूज़ हो जाता है और बहुत इजी है। इसमें कुछ ऐसा डिफ़िकल्टी नहीं होती है डेस्कटॉप को ओपन करने में। मतलब आप भी वीडियो के रेफरेंस ले लेके यूट्यूब से और कई दूसरे ब्लॉग से आप लोग सीख सकते हैं कि सिस्टम्स को कैसे ओपन कर। जैसे ये देखिए, ये थोड़ा मैं आपको दिखाता हूँ। इसे स्क्रू लूज़ होने के बाद इसे हल्का सा जब अपनी तरफ पुल करेंगे तो ये ओपन हो जाता है और इसे ओपन करके हमें साइड में रखना है। और ये रहा हमारा अंदर का पूरा मदरबोर्ड। यहाँ होता है प्रोसेसर होता है, ये है हमारा SMPS, ये मदरबोर्ड है, यहाँ SSD लगाएंगे और यहाँ एक रैम का स्लॉट है, हम लोग आपको दिखाएंगे। देखिए, ये है हमारा SSD का स्लॉट और ये है हमारा रैम का। इसमें DDR4 सपोर्ट करता है और हमने क्रूशल की हमें SSD लगानी है, वो भी आप देख लीजिए। ये 2 चीज़ हमें आज अपग्रेड करना है। ये है हमारी क्रूशल की P3 3500 सीरीज़ की 1 TB की SSD और ये काफ़ी, इसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है और काफ़ी, और जो क्रूशल ब्रांड है काफ़ी ट्रस्टेड है स्टोरेज डिवाइसेस में। SSD है M.2 और इसके साथ है ये क्रूशली का 16 GB का DDR4 3200 का UDIM जो मैंने जैसा कि पहले वीडियो में बताया था कि सोडियम रैम्स जो होते हैं वो लैपटॉप में लगते हैं और UDIM जो है वो डेस्कटॉप में लगते हैं। ये भी देख लीजिए आप, ब्रांड न्यू है। यहाँ पर भी होगी स्पीड लिखी हुई, देखिए नीचे की रो में है 16 GB DDR4 3200 UDIM। ठीक है, अब हम इसे दोनों को अनबॉक्स करते हैं और इसे अपग्रेड करते हैं सिस्टम को।